1999 में गांव का मेला था। चारों तरफ रोशनी, झूले और मिठाइयों की खुशबू। बच्चे गुब्बारे लिए दौड़ रहे थे। ढोलनगाड़ों की आवाज गूंज रही थी। अचानक बारिश शुरू हुई। सब लोग दौड़कर छतरी और दुकानों के नीचे छुपे। लेकिन बच्चों की हंसी और जलेबी का स्वाद बारिश में भी फीका नहीं पड़ा।